जापान ने जब सबसे पहली बुलेट ट्रेन शिनकनसेन बनाई तो उसमें एक दिक्कत थी कि जब वो किसी पहाड़ या टनल से गुजरती तो उस टनल में हवा पर दबाव और फ्रिक्शन की वजह से बहुत जोर की आवाज यानी सोनिक बूम क्रिएट होती थी, जिससे आसपास रहने वाले लोगों को बहुत परेशानी होती थी। फिर इंजीनियर इजी नकात्सु ने देखा कि किंगफिशर बर्ड जब पानी में डाइव करती है तो पानी से कोई छींटे नहीं उड़ते, यानी पानी स्प्लैश नहीं होता और किंगफिशर बिना शोर के स्मूथली पानी में चली जाती है। और ये मुमकिन होता है उसकी चोंच यानी बीक के डिजाइन की वजह से। यहीं से उन्हें आइडिया आया और उन्होंने बुलेट ट्रेन का फ्रंट पार्ट किंगफिशर के बीक के जैसा डिजाइन कर दिया और प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। इससे दो और फायदे हुए। फ्रिक्शन कम होने की वजह से बिजली की खपत घट गई और ट्रेन पहले से तेज और स्मूथ हो गई।